मैं प्राथमिक विद्यालय तरना की छात्र हूँ। मैं एक कविता सुनाने जा रही हूँ जिसका नाम है कहाँ रहेगी चिड़िया। आंधी आई जोर शोर से, डाले टूटी है झकोर से, उड़ा घोंसला अंडे फूट, किससे दुख की बात कहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। हमने खोला अलमारी को, बुला रहे हैं बेचारे, पर वो चींची कर रहती है, घर में वो तो नहीं रहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। घर में पेड़ कहाँ से लाएं, कैसे यह घोंसला बनाए, कैसे फूटे अंडे जोड़े, किससे यह सब बात कहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी।